नकली दवाओं को लेकर कई जांच एजेंसियों का देश प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में एक्शन जारी है। इसी सिलसिले में टीम ने शुभम को आज ईडी की लखनऊ यूनिट कार्यालय में तलब किया है। तो क्या शुभम जायसवाल लखनऊ के ईडी दफ्तर पहुंचेगा? रिपोर्ट आपको दिखाएंगे। कफ सिरप के अवैध कारोबार और शैली ट्रेडर्स के कार्यकर्ता शुभम जायसवाल की गिरफ्तारी के लिए कमिश्नरेट पुलिस अब सक्रिय है, लेकिन पुलिस गलत दिशा में आगे बढ़ रही है। गलत अफवाह उड़ाई गई कि शुभम दुबई में है। विभागीय सूत्रों के मुताबिक शुभम के नई दिल्ली में छिपे होने की सूचना है। नकली दवाओं को लेकर कई जांच एजेंसियों का देश प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में एक्शन जारी है। इसी सिलसिले में घटिया मानक वाले कफ सिरप तस्करी मामले में ईडी ने कथित मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल के वाराणसी स्थित मकान पर छापेमारी भी की। टीम ने शुभम को आज ईडी की लखनऊ यूनिट कार्यालय में तलब किया है। वहीं दूसरी तरफ नकली ड्रग्स के एक अन्य मामले में सोनभद्र पुलिस ने शुभम के पिता को कोलकाता से गिरफ्तार किया। वो थाईलैंड भागने की फिराक में था। इस तरह आजमगढ़ में भी फर्जी मेडिकल स्टोर संचालक के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई। आपको बता दें कि इस मामले में आज डीसीपी क्राइम 12 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने वाले हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत। नकली दवाओं को लेकर कई जांच एजेंसियों का देश प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में एक्शन जारी है। इसी सिलसिले में टीम ने शुभम को आज ईडी की लखनऊ यूनिट कार्यालय में तलब किया है। तो क्या शुभम जायसवाल लखनऊ के ईडी दफ्तर पहुंचेगा? रिपोर्ट आपको दिखाएंगे। कफ सिरप के अवैध कारोबार और शैली ट्रेडर्स के कार्यकर्ता शुभम जायसवाल की गिरफ्तारी के लिए कमिश्नरेट पुलिस अब सक्रिय है, लेकिन पुलिस गलत दिशा में आगे बढ़ रही है। गलत अफवाह उड़ाई गई कि शुभम दुबई में है। विभागीय सूत्रों के मुताबिक शुभम के नई दिल्ली में छिपे होने की सूचना है। नकली दवाओं को लेकर कई जांच एजेंसियों का देश प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में एक्शन जारी है। इसी सिलसिले में घटिया मानक वाले कफ सिरप तस्करी मामले में ईडी ने कथित मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल के वाराणसी स्थित मकान पर छापेमारी भी की। टीम ने शुभम को आज ईडी की लखनऊ यूनिट कार्यालय में तलब किया है। वहीं दूसरी तरफ नकली ड्रग्स के एक अन्य मामले में सोनभद्र पुलिस ने शुभम के पिता को कोलकाता से गिरफ्तार किया। वो थाईलैंड भागने की फिराक में था। इस तरह आजमगढ़ में भी फर्जी मेडिकल स्टोर संचालक के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई। आपको बता दें कि इस मामले में आज डीसीपी क्राइम 12 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने वाले हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत। नकली दवाओं को लेकर कई जांच एजेंसियों का देश प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में एक्शन जारी है। इसी सिलसिले में टीम ने शुभम को आज ईडी की लखनऊ यूनिट कार्यालय में तलब किया है। तो क्या शुभम जायसवाल लखनऊ के ईडी दफ्तर पहुंचेगा? रिपोर्ट आपको दिखाएंगे। कफ सिरप के अवैध कारोबार और शैली ट्रेडर्स के कार्यकर्ता शुभम जायसवाल की गिरफ्तारी के लिए कमिश्नरेट पुलिस अब सक्रिय है, लेकिन पुलिस गलत दिशा में आगे बढ़ रही है। गलत अफवाह उड़ाई गई कि शुभम दुबई में है। विभागीय सूत्रों के मुताबिक शुभम के नई दिल्ली में छिपे होने की सूचना है। नकली दवाओं को लेकर कई जांच एजेंसियों का देश प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में एक्शन जारी है। इसी सिलसिले में घटिया मानक वाले कफ सिरप तस्करी मामले में ईडी ने कथित मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल के वाराणसी स्थित मकान पर छापेमारी भी की। टीम ने शुभम को आज ईडी की लखनऊ यूनिट कार्यालय में तलब किया है। वहीं दूसरी तरफ नकली ड्रग्स के एक अन्य मामले में सोनभद्र पुलिस ने शुभम के पिता को कोलकाता से गिरफ्तार किया। वो थाईलैंड भागने की फिराक में था।
इस तरह आजमगढ़ में भी फर्जी मेडिकल स्टोर संचालक के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई। आपको बता दें कि इस मामले में आज डीसीपी क्राइम 12 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने वाले हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत। नकली दवाओं को लेकर कई जांच एजेंसियों का देश प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में एक्शन जारी है। इसी सिलसिले में टीम ने शुभम को आज ईडी की लखनऊ यूनिट कार्यालय में तलब किया है। तो क्या शुभम जायसवाल लखनऊ के ईडी दफ्तर पहुंचेगा? रिपोर्ट आपको दिखाएंगे। कफ सिरप के अवैध कारोबार और शैली ट्रेडर्स के कार्यकर्ता शुभम जायसवाल की गिरफ्तारी के लिए कमिश्नरेट पुलिस अब सक्रिय है, लेकिन पुलिस गलत दिशा में आगे बढ़ रही है। गलत अफवाह उड़ाई गई कि शुभम दुबई में है। विभागीय सूत्रों के मुताबिक शुभम के नई दिल्ली में छिपे होने की सूचना है। नकली दवाओं को लेकर कई जांच एजेंसियों का देश प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में एक्शन जारी है। इसी सिलसिले में घटिया मानक वाले कफ सिरप तस्करी मामले में ईडी ने कथित मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल के वाराणसी स्थित मकान पर छापेमारी भी की। टीम ने शुभम को आज ईडी की लखनऊ यूनिट कार्यालय में तलब किया है। वहीं दूसरी तरफ नकली ड्रग्स के एक अन्य मामले में सोनभद्र पुलिस ने शुभम के पिता को कोलकाता से गिरफ्तार किया। वो थाईलैंड भागने की फिराक में था। इस तरह आजमगढ़ में भी फर्जी मेडिकल स्टोर संचालक के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई। आपको बता दें कि इस मामले में आज डीसीपी क्राइम 12 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने वाले हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत। नकली दवाओं को लेकर कई जांच एजेंसियों का देश प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में एक्शन जारी है। इसी सिलसिले में टीम ने शुभम को आज ईडी की लखनऊ यूनिट कार्यालय में तलब किया है। तो क्या शुभम जायसवाल लखनऊ के ईडी दफ्तर पहुंचेगा? रिपोर्ट आपको दिखाएंगे। कफ सिरप के अवैध कारोबार और शैली ट्रेडर्स के कार्यकर्ता शुभम जायसवाल की गिरफ्तारी के लिए कमिश्नरेट पुलिस अब सक्रिय है, लेकिन पुलिस गलत दिशा में आगे बढ़ रही है। गलत अफवाह उड़ाई गई कि शुभम दुबई में है। विभागीय सूत्रों के मुताबिक शुभम के नई दिल्ली में छिपे होने की सूचना है। नकली दवाओं को लेकर कई जांच एजेंसियों का देश प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में एक्शन जारी है। इसी सिलसिले में घटिया मानक वाले कफ सिरप तस्करी मामले में ईडी ने कथित मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल के वाराणसी स्थित मकान पर छापेमारी भी की। टीम ने शुभम को आज ईडी की लखनऊ यूनिट कार्यालय में तलब किया है। वहीं दूसरी तरफ नकली ड्रग्स के एक अन्य मामले में सोनभद्र पुलिस ने शुभम के पिता को कोलकाता से गिरफ्तार किया। वो थाईलैंड भागने की फिराक में था। इस तरह आजमगढ़ में भी फर्जी मेडिकल स्टोर संचालक के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई। आपको बता दें कि इस मामले में आज डीसीपी क्राइम 12 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने वाले हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत।